Gopi jana ballabha giribar dhare Gopi jana ballabha giribar dhare Jaya Gopi jana ballabha giribar dhare Jaya Yashoda Nandana Braja Jana Ranjana Yashoda Nandana Braja Jana Ranjana Jamana Tera Banachari Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Jaya Radha Madhava Kunja Bihari जय श्री प्रभुपाद की भुवन मंगल हरि नाम संकीर्तन की वृंदावन धाम की गौर प्रमानंद हरि ला प्रभु यू हैव टू ट्रांसलेट बिकॉज देर आर मेनी हिंदी स्पीकिंग डिवोटीज यस्टरडे आई वाज गिविंग इवनिंग क्लास और एक माइक दो यस्टरडे आई वाज गिविंग इवनिंग क्लास आई एम गिविंग क्लास इन इंग्लिश But when asking something, they are not responding. What is wrong with you? Your ISKCON devotees don't know. Today I came to know because they are all Hindi speaking people. So how can they respond? They don't understand. So they said, today Maharaj, you have to Hindi translation. I said, okay. Om Ajnanat Nirandhasya Jnananjana Salakaya Chakshurun Militam Jena तस्मै श्री गुरवे नमः नमावं विष्णु पदाय कृष्ण प्रस्थाय भूतले श्रीमते भक्ति वेदांत स्वामिने नामने नमस्ते सारस्वती देवे गौरवाणी प्रचारिणे निर्विशेष सुन्नवादी पाश्चात्य निषेधारिणे वंशाकल्पतरुभश्च कृपा सिंधुभैव च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः हे कृष्ण करुणा सिंधु दीनबंधु जगत्पते गोपेश गोपिकाकांत राधा तप्त कांचन गौरांगी राधे वृंदावनेश्वरी वृषभानुसुते देवी प्रणमामि हरिप्रिये जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्रीवासादि श्री गौर भक्तवृंद हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे मुकम करते बासलंग पंगुलंग है ते गिरिं जत कृपा तमहं वंदे परमानंद माधव Siguru Dinatarinam Sri Chaitanya Swaram After the kata, or within the kata, the 22-fold Guru Maharaj. So Guru Maharaj will want to be participating in the program. Harivar! So Guru Maharaj informed that when katha is going on, he wants to join this katha. Guru Maharaj, अभी खबर दिए हैं जब कथा चलेगा तो गुरु महाराज भी इस कथा में शामिल होंगे एक्चुअली गुरु महाराज ओ गुरु महाराज जी हरि बोल हरि बोल हरि बोल हरि बोल तो गुरु महाराज जी सही से की साइड वेविंग एट एवरीबॉडी
गुरुवार अपने हाथ उठा के सबको वेव कर रहे हैं, सब लोग हाथ आइए बोलिए गो Actually, Guru Maharaj is there, his body is there, but his soul, mind, intelligence is here. Guru Maharaj ka tan jo hai, wo hospital mein hai, lekin unka man, buddhi aur atma jo hai, yahan hi hai. So, this morning, Guru Maharaj called me from hospital. Aaj subah Guru Maharaj mujhe hospital se call kiye the. Then he said, please tell me some Radharani katha, what you are telling to the devotees. और बोल रहे थे मुझे कुछ बाराधर राधारण की कथा सुनाओ जो आप भक्तों को सुना जा रहे हो. So I feel very ecstasy that I had some Radharani katha with Guru Maharaj. तो महाराज बहुत ecstatic हो गए क्योंकि वो गुरु महाराज के साथ कुछ राधारण कथा करने का उनको मौका मिला. So now we have many devotees will hear from their lotus mouth. अभी बहुत वरिष्ठ भक्त यहाँ मौजूद है, सबके मुख कमल से हम श्रवण करेंगे. I'll share only two pastimes that I shared with Guru Maharaj. मैं दो लीला जो गुरु महाराज के साथ मैंने बताया था और दो लीला आपके साथ भी बोलूंगा. In Vrindavan, we have three mountains. There is Nandishwar Parvat, Govardhan Parvat, and also Barsana. वृंदावन में तीन पहाड़ है, नंदीश्वर पर्वत, गोवर्धन पर्वत और बरसाना. सो शिव जी ही डिड तपस्या टू अपीयर एज नंदीश्वर माउंटेन सो द लॉर्ड कृष्ण कैन वॉक ऑन हिम. शिव जी ने तपस्या किया था क्योंकि वो नंदीश्वर पर्वत के रूप में अवतरित हो सके तो भगवान श्री कृष्ण उनको ऊपर चलेंगे इसके लिए. सो लॉर्ड विष्णु अपीयर्ड एज गोवर्धन so that he himself as Krishna can lift Govardhan and protect his devotees, Brajavasis. Bhagwan Shri Krishna Govardhan ke roop mein avatrit hue, Bhagwan Shri Vishnu Govardhan ke roop mein avatrit hue kyunki ve swayam Bhagwan Krishna hain aur ve is Govardhan parvat ko apne ungli mein utha ke Brajavasiyon ka raksha karenge. Then Brahma ji he did tapasya to appear as Barsana mountain so that Radharani can walk over him. ब्रह्मा जी ने तपस्या किया और ये बरसाना पहाड़ के रूप में उन्होंने यहाँ आके प्रदर्शन किया क्योंकि राधा रानी उनके ऊपर चल सके. सो बरसाना माउंटेन हैज थ्री पार्ट्स, मानगढ़, दानगढ़ एंड भानुगढ़. बरसाना पहाड़ है, इसमें तीन भाग है, मानगढ़, दानगढ़ और भानुगढ़. भानुगढ़ भानुगढ़ और एक विलासगढ़ भी है. और एक चौथा भी है वो विलासगढ़. I hope you saw all these persons. हमने एक पहाड़ देखा है, भानुगढ़ श्रवण कर लिया क्योंकि आज भक्ति विजय भागवत स्वामी महाराज ने ये चारों पहाड़ों के बारे में बताया तो श्रवण में हम श्रवण रूप हम लोग ये सबको देख लिया. श्रवण टू सी द होली प्लेस थ्रू हियर इज द रियल सिंग. तो धाम को जो कान के माध्यम से देखना है ये होता है असली धाम दर्शन. मूढ़ा नानुपस्संति पस्संति ज्ञान चक्षुषा, वी हैव टू सी थ्रू द आईज ऑफ द नॉलेज. हम ये ज्ञान के चक्षु के द्वारा धाम को देखना चाहिए. देयर इज वन मोर कुट ऑल्सो, मोर कुटी ऑल्सो, मोर कुटी. और एक मोर कुटीर भी उधर है. सो आई विल टेल यू वन पास्ट टाइम इन रिलेशनशिप टू मोर और पिकक. तो महाराज अब एक लीला बताएंगे जो मोर से संबंध रखता है. सो वंस लॉर्ड कृष्णा ही हैड नॉट सीन राधारानी फॉर लॉन्ग टाइम. एक बार कृष्णा का राधारानी का दर्शन बहुत समय नहीं हुआ. दैट टाइम राधारानी हैड कम बैक फ्रॉम जाबट एंड शी वाज स्टेइंग इन बरसाना. तो उस समय राधारानी जावत से वापस आए थे और बरसाना में वास कर रहे थे. So very eagerly Krishna went there and climbing on the tree, then he made a sound like peacock, but peacock sound. तो कृष्ण बहुत उत्साहित होके वहाँ बरसाना चले गए और एक पेड़ के ऊपर चढ़ गए और मोर जैसा आवाज करने लगे. But Radharani could recognize this is not the sound of peacock,
कृष्ण इज कॉलिंग मी। तो राधा रानी को लेकिन मालूम हो गया ये कोई साधारण मोर का आवाज नहीं है, भगवान श्री कृष्ण उनको बुला रहे हैं। देन राधा रानी फॉलोइंग दैट साउंड ऑफ पीकॉक शी वेंट टू सर्च फॉर कृष्ण। तो वो जो मोर के आवाज को लेके राधा रानी भगवान श्री कृष्ण को ढूंढ पड़े। देन एट वन पॉइंट शी मेट कृष्ण, दे आर वेरी हैप्पी टू मीट विद ईच अदर। तो एक जगह में भगवान श्री कृष्ण और राधा रानी का मिलन हुआ और दोनों बहुत ही आनंदित हो गए। बोथ ऑफ देम एंटर्ड इनटू केव इन दैट बरसाना माउंटेन। तो दोनों वो बरसाना का जो पहाड़ में गुफा था उस गुफा के अंदर चले गए। सो राधा रानी सैट डाउन। तो राधा रानी वहां बैठे। एंड कृष्णा लाई डाउन प्लेसिंग हिज हेड ऑन हर लैप। तो कृष्ण लेट गए अपने सर को राधा रानी की गोदी में रखे। देन राधा रानी वाज केयरिंग नॉट पुटिंग हर हैंड ऑन कृष्णा। तो राधा रानी भगवान श्री कृष्ण को अपने कोमल हाथ से वो मसाज कर रहे थे। एंड दे आर हैविंग सम टॉक्स विद ईच अदर। तो वो दोनों एक दूसरे से बात करने लगे। राधा रानी वाज लुकिंग द ब्यूटीफुल फेस ऑफ कृष्णा एंड एंजॉयिंग। राधा रानी भगवान श्री कृष्ण की सुंदर मुखमंडल को देख के आनंद ले रही थी। लॉन्ग टाइम पासेस। तो बहुत समय चला गया। तो डियर कीर्तिदा माता शी बिकम वेरी वरीड, व्हेयर इज माय डॉटर, फॉर लॉन्ग टाइम आई हैव नॉट सीन हर। तो कीर्तिदा माता बहुत चिंतित हो गए कि मेरा बेटी कहाँ है, बहुत दिन बहुत समय से मैं उसको देखा नहीं है। देन शी केम आउट टू सर्च फॉर राधा रानी। तो उन्होंने राधा रानी को ढूंढने के लिए बाहर आ गए। देन सर्चिंग द फुटप्रिंट ऑफ राधा रानी शी केम क्लोज टू दिस केव। तो राधा रानी का चरण चिन्ह को देखते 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 वो गुफा के नजदीक में आ गए। सो राधा रानी डिड नॉट सी बिकॉज शी वॉज वॉचिंग द लोटस फेस ऑफ कृष्णा। राधा रानी ये सब नहीं देखा क्योंकि वो भगवान श्री कृष्ण के मुखमंडल को देखने में मस्त थे। पर कृष्ण वॉज लाइंग इन सच ए वे ही कुड सी दैट कीर्तिदा माता इज कमिंग। लेकिन कृष्ण ऐसे लेट रहे थे कि उनके जगह से उनको दिखता था कि कीर्तिदा माँ आ रही है। So what to do? There's no other way to escape. The only one way, and she is in front, almost approaching. तो बाहर निकलने का कोई रास्ता नहीं था, एक ही रास्ता था, और वो रास्ते के सामने सामने कीर्तिदा माँ आ रही थी। Then Krishna immediately transferred himself to a peacock. तो भगवान श्री कृष्ण तुरंत एक मोर की रूप धारण कर लिए। राधा रानी वाज केयरिंग कृष्णा ऑल एट सम सी सॉ हिम पीकॉक इज देयर। तो राधा रानी भगवान श्री कृष्ण की सेवा कर रही थी तो वो तुरंत देखती है हाँ यहाँ तो एक मोर है। शी डिड नॉट सी कीर्तिदा, सो शी ही डिड नॉट नो व्हाट इज केमिस्ट्री बिहाइंड दिस। तो उन्होंने कीर्तिदा माता जाते हुए नहीं देखा क्यों, तो उनको ये कृष्ण मोर बनने का रसायन का रहस्य है उनको मालूम नहीं पड़ा। Then immediately Kirtita Mataji approached and said, what are you doing? For so long time I have not seen you. तो कीर्तिदा वहाँ आ गए और राधा रानी को पूछे, हे बहुत देर से मैं तुमको ढूंढ रहा हूँ, तुम इधर क्या कर रही हो? Then राधा रानी realized why this peacock appeared there. तो राधा रानी को तो तब स्मरण हुआ कि ये मोर अचानक कैसे आ गया इधर। Then राधा रानी said, I have been staying long time in the house feeling boring. So I just came to play with this peacock. तो राधा रानी ने बोला, मैं घर में बहुत समय अकेले थी, मुझे बहुत बोर हो रहा था, तो एक पीकॉक के साथ थोड़ा सा खेलने के लिए मैं आ गई। Then the कीर्तिदा माता said, oh, you please come back now because already lunch, time for lunch, you have to eat, come back. तो कीर्तिदा माँ बोल रही हैं, ये बहुत समय हो गया, अभी तो मध्याह्न भोजन का समय भी हो गया, आप घर में आ जाओ। Then राधा रानी very reluctantly picked up that peacock and put peacock on the full ground. And she left. तो राधा रानी बहुत दुखी होकर वो जो मोर को निकाल के उसको नीचे जमीन में रखा और अपने घर चली गई। And Krishna accepted his real form, then went back to Nanda Baba's house. तो कृष्णा वो मोर से भगवान दोबारा हो गए और नंद बाबा का घर चले गए। जा पिकअप फर्स्ट टाइम के जा मैंने पीपल आजकल कृष्णा सो मेनी पास्ट टाइम्स विद पिकअप्स। तो कृष्णा का मोर के साथ अनेक अनेक लीलाएं हैं। When in Bengal we give class, sometimes villagers, we speak something, but they'll come up with some particular questions like, Maharaj, please tell us, why Krishna has a peacock feather on his head? So, Bengal में जब हम प्रवचन कर रहे थे, तो ये बंगाली लोग हैं जो गांव में रहते हैं, वो अनोखी अनोखी सवाल पूछते हैं कि कोई पूछता है कि भगवान के ऊपर मोर मुकुट क्यों है? I give one speculated answer.
What feeder will be? Crow feeder or what? I tell them, do you think he will put a crow feeder on his head? So, Maharaj, उनको पूछते हैं वो कव्वे का जो जो फेदर है उसको लगाएंगे क्या? Peacock feather is very beautiful, so he puts that. तो मोर का जो पंखा है वो बहुत सुंदर है, इसके लिए वो मोर का पंखा डाल रहे हैं. But that is speculated answer. वो तो अपने मन से बोला हुआ था. Prabhupada said, devotee speculate something, that is also correct. Prabhupada ji bole hai, jo bhakt kuch kalpana kar rahe hain, wo bhi sahi ho jayega. But there are other pastimes. Why particularly Krishna put his mayur peacock feather on his head? और कुछ लीला है जो हमको बोलता है कि भगवान श्री कृष्ण मोर मुकुट क्यों पहने हैं? Then I'll speak briefly about the past times of Prem Sarovar. तो अभी संक्षेप में महाराज प्रेम सरोवर के बारे में बताएंगे. So one day राधा और कृष्ण, राधा रानी कृष्ण, they came here. एक दिन राधा रानी और कृष्ण उनका इधर मिलन हुआ. That time this pond was not like this as it is now. तो उस समय ये जो सरोवर है इस रूप में नहीं था. But there is a pond. लेकिन एक सरोवर इधर था. On the bank of pond there is a nice grove, kunja. उसका तट पे एक बहुत अच्छा कुंज था. A beautiful atmosphere and all kinds of trees, flowers, fruits and birds chirping. तो बहुत सुंदर वातावरण था, अनेक तरीके का पेड़ पौधा, वहाँ पक्षी उनका बहुत सुंदर आवाज आ रहा था और फूल भी खिलते थे. राधा कृष्ण दर हैविंग हर लविंग रेसिप्रोकेशंस. तो राधा और कृष्ण अपने प्रेम लीला में रचे हुए थे. सो दैट टाइम वन हनी बी एंटर्ड इनटू दैट प्लेस. तो उस समय एक मधुमक्खी उस कुंज के अंदर घुस गया. एंड शी वाज मूविंग इन फ्रंट ऑफ फ्लाइंग इन फ्रंट ऑफ राधानी'स फेस. और ये मधुमक्खी जो है वो राधा रानी का मुखमंडल के सामने इधर उधर वो उड़ रहा था. सो राधा रानी वाज ट्राइंग टू गेट रीड ऑफ दैट मधुमक्खी. तो राधा रानी उस मधुमक्खी को निकालने का कोशिश कर रही थी. हनी बी सैट डाउन ऑन हर हेयर ऑन हर नोज जस्ट ट्राइंग टू नॉट लेट हिम मेक दिस. तो वो जो मधुमक्खी जो है उनका कान में जाके बैठा और उनका नाक में जाके बैठा और राधा रानी उसको निकालने की कोशिश कर रही थी. देन मधुमंगल वाज देयर. तो मधुमंगल वहां था. दिस हनी बी इज डिस्टर्बिंग टू मच राधा रानी. तो उन्होंने देखा कि ये मधुमक्खी जो है राधा रानी को बहुत परेशान कर रहा है. शी ब्रॉट अ ह्यूज बम्बो स्टिक टू चेस आउट द हनी बी. तो उन्होंने एक बहुत बड़ा लकड़ी लेके आया और वो जो मधुमक्खी है उसको भगा दिया. So he does not need a big bamboo stick to chase out honeybee. But anyway, he chased the honeybee and went out. उनको इतना बड़ा लकड़ी नहीं चाहिए था, लेकिन फिर भी उन्होंने लकड़ी लेके आया और मधुमक्खी को भगाया और वो चले गए. Then he came back. He said, "I just saw Madhusudan. Madhumakhi, which sounds like Madhusudan also." Yeah, जो उन्होंने वापस आया और उन्होंने प्रकट किया, मैं मधुसूदन को बहा दिया. मधु मीन्स हनी एंड मधु मीन्स द डिमन दैत्य आल्सो. तो मधु का एक अर्थ है वो जो मधु होता है, दूसरा है वो मधु राक्षस होता है. सो मधु मक्खी मीन्स हनी बी एंड मधुसूदन साउंड सेम. मधु मक्खी और मधुसूदन ये दोनों का अर्थ एक ही है. तो राधानी थॉट मधुमंगल चेस्ट आए कृष्णा. तो राधा रानी ने सोचा कि मधुमंगल ने भगवान श्री कृष्ण को भगा दिया. सो शी वाज सिटिंग नेक्स्ट टू कृष्णा ऑलमोस्ट ऑन लैप ऑफ कृष्णा. तो वो तो बराबर कृष्ण की गोदी में बैठे थे. एंड व्हेन शी हर्ड दैट कृष्णा इज ऑफ सेड मधुमक्खी हैज गन. जब उन्होंने सुना कि मधुमंगल चला गया, मधुसूदन चला गया. एंड शी फेल्ट सो इंटेंस सेपरेशन फ्रॉम कृष्णा. शी स्टार्टेड टू क्राई. तो उनका इतने विरह भाव, जो बहुत सख्त विरह भाव आ गया और उन्होंने आंसू बहने लगी. ऑफ कोर्स ऑल ऑफ यू नो इन द किंगडम ऑफ लविंग अफेयर्स यूनियन द सेपरेशन इज मोर इंटेंस देन यूनियन. आप सब समझते हैं कि इस प्रेम की जो जो विषय है इसमें बिछड़ना जो है वो बहुत गहरा होता है, मिलन से ज़्यादा गहरा होता है. So when Krishna saw Radhan is crying, thinking she is away from Krishna. तो कृष्ण देख रहे थे कि राधा रानी आंसू बहा रही है कि कृष्ण उनसे बिछड़ गए करके. He could not believe that she is so blind out of love. I am sitting in front of him,
somebody said, I have gone away and she is crying so much for me. तो उनको ये विश्वास नहीं हो रहा था कि राधा रानी उनके प्रेम में इतने अंधी बन गई है कि सामने सामने कृष्ण बैठे हैं फिर भी इसको श्रवण करने मात्रे से कि मधुसूदन चला गया वो विरह भाव में आ गई और इतनी आंसू बहा रही है तो उनकी इतनी गहरी विरह देके कृष्ण भी रोने लगे He could not see Radharani. तो उनके जो आंसू ऐसे निकल रहे थे कि वो आंसू से वो राधारानी को देख भी नहीं सके। Now all the sakhis gopis they started to cry. तो जो सखी गोपीगण हैं भगवान श्री कृष्ण और राधारानी एक दूसरे के विरह में रो रहे हैं इसको देख के वो भी रोने लगे। The tears rolling down from the eyes, Radha and Krishna's eyes. There's a pond with water, but so much tears came. The water level increased and started to overflow the pond. तो वहाँ थोड़ा सा एक छोटा सा सरोवर था एक कुआ था लेकिन राधा रानी और कृष्ण का जो आंसू इतना आ रहा था कि थोड़े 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 से पानी भर भर के फिर वो पानी पूरा बाहर आने लगा So there are two birds, one sukha bird and sari birds. तो वहाँ दो जो तोते थे एक सुखा एक तो सारी So then they started to chant the holy name. One said Radha, one said Krishna. तो एक बोल रहा था राधा और दूसरा बोल रहा था कृष्णा. When both of them they heard each other's name, then again they came back to consciousness. तो भगवान श्री कृष्ण और राधा रानी एक दूसरे का जब नाम श्रवण किए, तो दोनों होश में आ गए. So then, since then this place is called Prem Sarovar. तो तब से यह जगह का नाम हो गया प्रेम सरोवर. You want to enjoy past times like this. Very intensely described. तो आप ऐसे जो लीला श्रवण करना चाहते हैं जो बहुत गहरा है So there are different books compiled by His Holiness Shivaram Swami Maharaj. तो शिवराम स्वामी महाराज के उन्होंने बहुत ग्रंथों से ये पूरा लीला एकत्र किए हैं Like Krishna Sangati and all Sri Venugiti, all series of books. तो कृष्ण संगति है वेणुगीता है ऐसा उन्होंने बहुत ग्रंथ वो कंपाइल किए हैं आई विल टेल दिस इज दीज आर द ट्रेजर ट्रेजर फॉर द ऑल द इंग्लिश स्पीकिंग पीपल दैट व्हाट ही हैज रिवील्ड वेरी ड्रामेटिकल वे तो ये जो ग्रंथावली है ये सब जो अंग्रेज पढ़ सकते हैं उनके लिए एक अनोखी ट्रेजर है तो क्या क्या उन्होंने महाराज ने लिखा है महाराज ने डिस्क्राइब सच्चे वे ड्रामेटिकल यू व्हेन यू रीड यू फील As if you were there. तो महाराज ने इतने अच्छे तत्रूप व्यवस्था में वो जो लिखे हैं कि उसको पढ़ने से हमको लगता है जहाँ लीला स्थली है वहाँ हम भी है Please collect all those books and read. तो वो सब ग्रंथावली आप ले लिए और ले लीजिए और उनका अध्ययन कीजिए श्रील प्रभुपाद के जय प्रेम सरोवर के जय गौर प्रेमानंदे हरि हरि बोल Thank you for watching our videos. Be sure to subscribe to our channel. We publish new videos every day, and don't forget to like and share our channel.